عوام کے لیے پانی کا بندوبست کیا جائے, پھر خصوصاً واگر شہر میں وہاں پر زیر زمین پانی بھی نہیں کہ لوگ اپنے لیے پانی کا بندوبست کر سکیں, لہٰذا گوادر کے عوام کے لیے پانی کا بندوبست کیا جائے اور گوادر کے عوام بغیر پانی کے وہاں زندگی کیسے گزاریں گے, چونکہ پانی ایک ایسی چیز ہے, ایک ایسی نعمت ہے کہ اس کے بغیر آپ کی زندگی بالکل ادھوری ہے. ادھوری زندگی بغیر پانی کے گزارنا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک سازش کے تحت, ایک منصوبے کے تحت گوادر کے عوام کو تنگ کیا جا رہا ہے کہ وہ اتنا تنگ ہو جائے کہ اس کو پینے کا پانی نہ ملے اور وہ یہاں سے نقل مکانی کر کے چلے جائے اور ہمارے لیے گوادر کھلا رہ جائے. جیسے کہ گوادر کے عوام نے خدشہ ظاہر کیا تھا جب سی پیک بن رہی تھی اور بن رہی ہے, انہوں نے کہا کہ یہاں پہ جب اور آریوں سے آبادیاں آئیں گی تو ہمیں یہاں پہ اقلیت میں وہ چینج کر دیں گے. لہذا وہ تو انہوں نے اس بر وقت ایک آواز لگائی اور ہائر لوگوں کے پاس چلی گئی, لیکن ایک احتیاط کے طور پہ ابھی پانی استعمال کر رہے ہیں کہ گوادر کے عوام کو پانی نہیں دے رہے, چونکہ گوادر کے عوام کے لیے تقریباً کتنے پیسوں کی پھر ضرورت ہوگی. بلوچستان کے 173 ارب روپے جو ڈیولپمنٹ کی بجٹ ہے, اس میں بھی گوادر کے عوام کے لیے پانی کے پیسے نہیں ہے. پھر 173 ارب روپے کہاں جا رہے ہیں کہ نہ بلوچستان میں ایک کوئی ایسا کام جو عوام کی فلاح و بہبود کے لیے ہو رہا ہو, ایسی کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. آپ ٹوٹل پی ایچ ڈی پی اٹھائے, اس میں آپ کو نہ کوئی ایسا تعلیمی ادارہ نظر آئے گا, نہ صحت کا کوئی ادارہ نظر آئے گا, اور نہ پانی کا ایسا منصوبہ نظر آئے گا کہ وہ بلوچستان کے عوام کے لیے بہتری کا سامان ہو. دوسری بات یہ کہ اب ایک بجلی مل رہی تھی اس آریے کو ایران کی طرف سے, گوادر کے عوام اور وہاں کے اس بیلٹ کے مکران کے لوگ سارے اپنے بل جمع کر رہے ہیں اور حکومت پاکستان بل جمع کر کے رکھ کے ایران کو پیمنٹ نہیں کر رہی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنی بجلی ان لوگوں کو مت دو تاکہ یہ گرمی سے بھی تنگ ہو کے ہر طرف سے کہ وہ گوادر سے نقل مکانی کرے. یہ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت ان لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے. لہذا ہم کہتے ہیں کہ گوادر کی سرزمین گوادر کی عوام کی ہے اور گوادر کے عوام کے لیے جو زندگی کی بنیادی سہولیات ہے اس کا بندوبست کیا جائے, چونکہ پانی انسان کی بنیادی ضرورتوں میں سے ایک ہے, صحت انسان کی بنیادی ضرورتوں میں سے ایک ہے, تعلیم انسانی ضروریات کے سلسلے میں تعلیم ایک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ بجلی کے بغیر وہاں گزارا کرنا میرے خیال میں مشکل ہے. وہاں کوئی 52-53-54 سینٹی گریڈ پہ گرمی چلی جاتی ہے اور آپ نے وہاں کی بجلی 15-20 دن سے ابھی بند کر رکھی ہے. آپ کو گوادر کے عوام نے بل دے دی ہے لیکن آپ نے بل رکھ کے پیمنٹ نہیں کر رہے ہو. اسی طرح بلوچستان کے تمام عوام بجلی کی سہولتوں سے محروم ہے اور پینے کے پانی سے محروم ہے, تعلیمی سہولیات سے محروم ہے, ہیلتھ کی سہولیات سے محروم ہے. اس سارے حوالے سے, ہیلتھ کے حوالے سے ہم جا رہے ہیں سندھ یا پنجاب میں اپنی جو ہے ہیلتھ فیسلٹیز لے رہے ہیں, وہاں علاج معالجہ کروا رہے ہیں. تعلیم کے سلسلے میں اگر ہم چاہیں تو بلوچستان میں کوئی خاص تعلیمی نظام یا تعلیم نہیں ہے, اس کا چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, ہم جا کے پنجاب یا سندھ کے اداروں میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اسی طرح پانی ہمیں مل ہی نہیں رہا ہے. اب ہمارے یہاں یہ تو گوادر کے سلسلے میں ہم کر رہے ہیں, اب وہ کہتے ہیں کہ اونٹ کو کسی نے کہا کہ آپ کا گلہ کتنا ٹیڑھا ہے, اس نے کہا کہ آپ اپنی آنکھیں کھائے میری کون سی آزاد سی دی ہے. تو بلوچستان کے عوام کے ساتھ
हर लिहाज से जुल्म हो रहा है। इस जुल्म को रोकने के लिए अगर गवर्नमेंट ने इकदामात नहीं उठाए और उसके पुश्त पर बैठे हुए लोगों ने इकदामात नहीं उठाए, लोग तो बज़ाहिर तो हुकूमत को हम लोग कह रहे हैं लेकिन उस पर के पुश्त पर बैठे हुए लोग जो बजट भी बना रहे हैं, चूँकि हमारे जाम साहब को तो पता नहीं है कि बजट कब बनी है, कैसे बनी है, किसने बनाई, तो उसको तमाके दिया है, उसने साइन करके लाके पेश कर दिया है। लेकिन उन लोगों को मैं कह रहा हूँ कि खुदारा जब आप लोग बजट बना रहे थे, आप तो बना रहे हैं, जाम तो बेबस है, लेकिन आप लोगों ने ग्वादर की क्यों फिक्र नहीं की, चूँकि CPEC भी बन रही है, चूँकि ग्वादर अभी बलूचिस्तान नहीं बल्कि सेंट्रल एशिया की शहरक बन रही है, जब शहरक की ये हालत होगी तो मेरे ख्याल में फिर पूरे बलूचिस्तान की क्या हालत होगी। तो खुदारा ग्वादर के हवाम को पीने का पानी दे। हमारे ये साथी अब्दुल हामिद इंकलाबी साहब और उनके साथ ग्वादर से बाकायदा वफ्त आया है कि खुदा के लिए हम पर रहम करें, हम यही के लोग हैं, हम बलूचिस्तानी है, पाकिस्तानी है, लेकिन हमको जब पीने का पानी नहीं मिलेगा तो हम ज़िंदगी की गुजर बसर वहाँ कैसे करेंगे। पानी एक ऐसी चीज़ नहीं है कि सिर्फ पीने के लिए है, तो इंसानी ज़रूरत आपके कपड़े के लिए, वज़ू के लिए, गुस्ल के लिए, तमाम चीज़ों के लिए, हैवानात, ग्वादर के आवाम के हुकूक के लिए जद्दोजहद करेंगे और ग्वादर के आवाम के हुकूक ले कर रहेंगे। वसलाम। जारी था इसमें हम लोग को सिंध से जो नहरी जो हमारा इलाका है उसमें हम पानी का वावेला मचा रहे थे कि ये लोग जिनको इनका पानी का हिस्सा नहीं मिल रहा है, एक तो इनकी फसलें तबाह हो रही है, दूसरे यहाँ से माइग्रेट करके वो दोबारा सिंध की तरफ जा रहा है, बलूचिस्तान के जो ग्रीन बेल्ट के लोग हैं, और वहाँ एक अच्छी खासी 20 लाख की आबादी है, आधे से ज़्यादा आबादी जो है आज इस परेशानी और मुसीबत में मुब्तला है। ग्वादर मेरे ख्याल में जिस तरह GDA ग्वादर डेवलपमेंट अथॉरिटी इसके नाम से डी निकाल दिया जाए, इसमें डी जो रखा हुआ है यानी डेवलपमेंट, इस लफ्ज़ को बिल्कुल यहाँ से निकाल के ग्वादर अथॉरिटी का नाम दिया जाए, फिर उसको ये इख्तियार दिया जाए कि वो बलूचिस्तान के इस जिसको जिस तरह अमल हमेशा अपने असम्बली के जो हमारे इजलास होते हैं उसमें गर्मजोशी से कहता है कि माथे का झूमर, मेरे ख्याल में माथे का झूमर अगर होता तो ग्वादर के लोग गुज़िश्ता 15 सालों से वहाँ पे अगर डेवलपमेंट का नाम आपने दिया है, सबसे पहली जहाँ पे पानी है वहाँ पे ज़िंदगी है, जब आप लोगों की बुनियादी जो सहूलत है ज़िंदगी, आप बलूचिस्तान के ये एक वसी और अज़ीज़ फैले हुए मैदानों में देखें, जहाँ जहाँ शहर आबाद है उस इलाके में पानी है, आप जब नसीराबाद और कच्ची की तरफ जाएंगे जिसको हम कहते हैं बैल पट, एक बहुत बड़ी जिसको आजकल बख्तियाराबाद का नाम दिया जाता है, इस इलाके को आप वीरान पाएंगे। वजह यह था कि अंग्रेज़ के ज़माने में ये पानी न होने की वजह से एक बहुत बड़ी पट खाली थी, ट्रेनों के ज़रिए पानी दिया जाता, फिर भी उस पर छोटा शहर आबाद किया हुआ था जो मुस्तकिल यानी अपने टाइम पर पहुँचता, 2 दिन के बाद 3 दिन के बाद उस शहर को पानी दे देते तो पहुँच जाता। लेकिन ग्वादर में आज अगर हम दुनिया को दिखाना चाहते हैं कि हम इससे डीप सी पोर्ट हमने बनाया है और ये बलूचिस्तान की तरक्की का सबसे बड़ा ज़ामिन है, उसकी जो बासी ये पीने के साफ पानी के लिए दूध के लिए तरसते हैं, कल के इजलास में मेरे ख्याल में मैंने बलूचिस्तान के असम्बली में यही कहा कि जो हमने बजट 550 अरब रुपए का हमेशा अपोजिशन के दोस्तों को निशाना इसलिए बनाया जाता है कि आप लोग अपने लिए इससा मांग रहे हैं, आप लोग इससे मांग रहे हैं, मैं पूछना चाहता हूं कि जब बलूचिस्तान के अवाम को आप ज़िंदगी के जो इनकी पूरी मईशत 2 चीज़ों पे बंधी हुई है, एक तो ये हमारी 26-27 अजला जहाँ पे बिजली है, जहाँ से 50,000 ट्यूबवेल चलते हैं, ये मेरे ख्याल में बलूचिस्तान के 60-65% लोग यहाँ से अपने जो मईशत है उसको संभाल रहा है, लेकिन बिजली की हालत आपके सामने है कि जानबूझ कर जो है यहाँ पे बिजली को बंद किया जाता है, 5 घंटे 6 घंटे से ज़्यादा तो बलूचिस्तान भर में बिजली है ही नहीं। दूसरी ये है कि ग्वादर या मकुरान जहाँ के लोग यहाँ से कुछ लोग बॉर्डर से वाबस्ता थे तो वहाँ पे जो तेल का मामला था वो सब ख़त्म करके लाखों लोगों को मैं एक जुम्बिश कलम बेरोज़गार किया गया,
अब जो समंदर पे आबाद लोग हैं उनकी एक तरफ से बिजली बंद करो, दूसरी तरफ से पानी बंद करो, तो फिर यह है कि उनके लिए बंदोबस्त करो कि वो ईरान की तरफ नकल मकानी कर जाए या फिर किसी और अपनी बंदोबस्त करे। जब आप ये 15-20 सालों में एक छोटे से शहर को पानी नहीं दे सकते, फिर आप किस तरक्की की बात करते हैं? जब अरबों रुपए की आपकी बजट बनते हैं और एक शहर जिसमें वहाँ पे अल्लाह ताला की तरफ से ये नेमत भी है कि बारिश भी हुआ है, वो डैम भरे हुए हैं, आप उसको कनेक्ट नहीं कर सकते, इस बदबخت और बदतरीन हुकूमत से बढ़कर क्या हो सकता है कि इस नाहल हुकूमत से, जिसको मेरे ख्याल में आज ये खुदा की कह रहा है कि कहता है कि शायद हमारी अहमाल भी हो सकते हैं, हम हमारी वजह से ये अम्र जो नाजिल हुआ है तो हम अपने अहमाल की भी अल्लाह ताला से माफ़ी मांगते हैं और कहते हैं कि खुदाया ये जो अजाब हम लोगों पे नाजिल किया है, जिसने लोगों ने भी नहीं खुलाया है, सारे लोग दुनिया जानते हैं कि शायद बलूचिस्तान की वाहिद हुकूमत नाहल जाम से बढ़कर कोई भी नहीं है, और ये जाम उस दिन से भागा हुआ है जब से अपोजिशन ने जो फ्री बजट फ्री बजट फ्री बजट हम कहते थे कि हमारी तजावीज ले लो, हम तो आपको ये बताना चाहते थे कि ग्वादर को इसकी पहली अवलियत प्रायोरिटी अमल कहता था कि इसकी पानी की है, दूसरी प्रायोरिटी हमारी बिजली की है, वो ये बात बताना चाहते थे अमल। तो मेरे ख्याल में ये कभी वजीर आला से नहीं कहा क्या हो मेरे लिए कोई जाती मुझे कोई स्कीम दे दो, या हम कहते थे कि बलूचिस्तान भर में आप देखे इसकी PHDP उठा कर देखे, पानी और बिजली हमारे अहम मसाइल है, ये दोनों के लिए उन्होंने 1% भी पैसे नहीं रखे हैं। जब बलूचिस्तान में ये दो चीज़ आप नहीं दोगे, बलूचिस्तान ज़िंदगी भर तरक्की नहीं कर सकेगा, उसकी मईशत जब तक बेहतर नहीं होगी उसके लोग तरक्की की तरफ नहीं जाएंगे। वो सना ने कल एक अच्छी बात की कि लोग वहाँ बलूचिस्तान छोड़कर भाग रहे हैं, आस्ता आस्ता नकल मकानी उनको मजबूर किया जा रहा है। हम कहते हैं कि आज भी वक्त पड़ा हुआ है, ये बजट जो आपने लाया है इस पर दोबारा भी गौर हो सकती है, इसमें ग्वादर का पानी, इसमें क्वेटे में, अभी यहाँ पे क्वेटा के 80% लोग हम खुद टैंकर माफिया के रहम करम पे है। अगर मैं कहता हूँ चैलेंज से कि बलूचिस्तान के जमींदार एक दिन ऐलान करे कि हम एक हफ्ते अपना ट्यूबवेल बंद रखेंगे, आधा बलूचिस्तान नकल मकानी करके चला जाएगा। सारे लोग तो हमारे ट्यूबवेलों से पानी पीते हैं, लोगों के हाथों में आप देख रहे हैं कि आप हमारे सरयाब की गली कूचों में जाएं, PHC के कितने ट्यूबवेल वहाँ पे है, वासा के कितने ट्यूबवेल चल रहे हैं, अरबों रुपए इनके लिए आ जाते हैं। आप एक छोटी सी लैंड दश्त से पानी सरयाब के लिए आता है, 11 ट्यूबवेल वहाँ पे लगी हुई है, 2 साल नहीं 3रा साल मैं पहले कह रहा हूँ कि वो 11 ट्यूबवेल लगे हुए सरयाब के को पानी दिए जाए। उन्होंने उस वक्त कहा कि 3 महीने में हम इनको कनेक्ट करेंगे, आज 3 साल गुजर चुका है, इस नाहल हुकूमत को हम देख रहे हैं कि वो कनेक्ट नहीं कर सके, वो जानबूझकर लोगों को पानी नहीं देना चाहते, वो जानबूझकर लोगों को बिजली नहीं देना चाहते, पता नहीं उसकी बलूचिस्तान के लोगों से क्या जिद है, और कहता है कि उबरता बलूचिस्तान, ये कैसा उबरता बलूचिस्तान है कि 50 डिग्री सेंटीग्रेड में आज नसीराबाद के मैं देख रहा था वीडियो, आज भी जो हमारी बाईपास जो सिंध को कनेक्ट करती है, लोग वहाँ पानी के लिए बैठे हुए, आप देख ले अपने मीडिया ऑफिस को चला, इससे बढ़कर बलूचिस्तान में क्या मसला होता है। ये गुज़िश्ते 31 तारीख को भी ये लोग उसी गर्मी में बैठे रहे, बेहोश होते गए, कल मैंने असम्बली में एक तहरीक इल्तवाला सब ने तकारीर की, मैंने उनको खुदा का वास्ता दिया कि इन लोगों को जाओ तसली दो, आज फिर ये रोड पर बैठने वाले, सुबह मैंने मीडिया पर देखा ये रोड पर बैठे हुए थे। आप अभी मेरे ख्याल में नमाज के लिए कभी कभार हम जुमा का नमाज पढ़ते हैं यहाँ पे, अगर किसी को जगह नहीं मिलता है साए में, हम जब थोड़ी 2-5 मिनट के लिए धूप में आ जाते हैं हम बैठ नहीं सकते, मैं तो दाद देता हूँ कि 50 डिग्री सेंटीग्रेड में ये कोई पिकनिक नहीं है कि ग्वादर के लोग, हम अमल ने कहा कि ग्वादर उस वक्त पुरमान हो सकता है जब कि ग्वादर की आवाम की जो बुनियादी मसाइल है वो हल किया जाए, हमारी पार्टी ने ही ग्वादर को जो है पुरमान रखा था। आप चाह रहे हैं कि ग्वादर में जलसा हो, ग्वादर में जुलूस हो, ग्वादर में हमेशा यही इसी किस्म के होते रहे, और जाम ये चाहता भी है, हाँ वो एक चीज़ कर सकता है, वो जीप रैली कार रैली वहाँ पे कर सकता है, दोबारा ग्वादर को बंद करके जो है क्रिकेट मैच करा सकता है क्वेटा में। हम कभी निकलते रोड बंद बाबा किस 2-4 वैन गुजरते हैं, कहते हैं कि यहाँ पे कोई खवातीन टूर्नामेंट हो रहा है, हमारी खवातीन को तो अभी तक अपने वो पीने का पानी नहीं दिया, हम तो इसके लिए तरस रहे, हमें क्या इस चीज़ों से सरोकार है।
हम उस वक्त देखेंगे कि जब हमारा वो हमारे पेट में कुछ होगा, हमें जो है कुछ मिलेंगे, हमें ज़िंदगी की वो बुनियादी सही सहूलतें मिलेंगे, फिर हम किसी अच्छे से स्टेडियम में जाकर मैच देखेंगे, उस वजह हम तो अपने ज़िंदगी से जो है उससे उसमें लगे हुए हैं। तो हमने जिस तरह आजी नवाज ने कहा कि इसको आप इस तरह आसान न समझें, अगर ग्वादर का बुरे बलूचिस्तान के लिए हम लोग हमेशा बात करते हैं, लेकिन अगर ग्वादर की भी ये पोजीशन रही, पूरी अपोजिशन वहाँ पे होगी, हम उस वक्त तक उस हद तक जाएंगे जिस वक्त आपने देखा कि हम जब थाने में बैठे हुए थे, ये लोग कह रहे थे कि अपोजिशन आज निकलेंगे कल निकलेंगे, उसने दोबारा जो है वही कुछ किया, जो अपने केसेस वापस ले ली और खुद अपोजिशन को बाइज्जत आके मिन्नत है ग्वादर के लिए भी हम यही कदम उठाएंगे। ग्वादर के अवाम जो ये सफ़ेद बारिश यहाँ पे आए हुए हैं, जो चार पाँच दिन से मैं मुसलसल इनको कभी आई पी हॉस्टल में देखता हूँ, असम्बली में बैठे हुए, कि शायद ये दोस्त ये साथी हमारे लिए बात करें, हम आपके लिए बात भी करेंगे, हम आपके साथ चलेंगे, अगर ये हुकूमत की ये हालत रही तो हम आप इसको जो है आसान न ले लीजिए। जान साहब इनको हम ये बताना चाहते हैं कि हम आप बहुत जल्द सुनेंगे कि ये सिलसिला रहा, हम एक दिन ग्वादर में आप हमें ज़रूर देखेंगे और उस वक्त तक हम उस ग्वादर में बैठेंगे जबकि इनकी बुनियादी की बुनियादी ज़िंदगी की जो सहूलियात है, ख़ास कर पानी और बिजली का मसला जो मकुरान और ग्वादर का आना होगा। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। ग्वादर के हवाले से और बलूचिस्तान के हवाले से तफसीलन बता दिया। तो हम ग्वादर से आए हैं अपोजिशन के साथ ही, और हमारे खासकर मीर हमद साहब और हाजी नवाज, इनके मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, उन्होंने ग्वादर के अवाम के साथ आज यकजहती की। और ग्वादर के लोग 29 तारीख से लेकर आज तक पाने के लिए इन रोड पर बैठे हैं, और हमारा गवर्नमेंट ये कहता है कि मैं ग्वालियर को तरक्की दे रहा हूँ। मैं कहता हूँ वो तरक्की जिसके उस शहर का बाशिंदा प्यासा हो, उस शहर का बाशिंदा जिसका पंखा न चलता हो, और ग्वालियर का ये सूरत हाल है, अगर वहाँ का बिजली बंद हुआ तो बिजली बंद होने के साथ साथ वहाँ का पानी भी नहीं चल सकता, वो भी बंद होगा, और वहाँ का गैस जो है वो भी बंद होगा। तो समझो एक चीज़ की बंद होने से तीन चीज़ें बंद होंगी, और साथ साथ हमारा जो रोज़गार है यानी बाहीगीरी उसको भी यानी उन्होंने बंद कर दिया, टोकन को भी ये कर दिया, टोकन का बगैर कोई बाहीगीरी यानी अपन बाहीगीरी तो नहीं जा सकता। तो जिस शहर में जिसको ग्वादर को यानी सी पैड का जुमर कहा जाता है, लेकिन उसके बाशिंदे को जब पीने के लिए पानी न हो, जब उसको आराम के लिए बिजली ना हो, तो और सेहत और तालीम का तो बहुत दूर की बात है। तो जब ये हाल हो हमारा, फिर भी हमारे हुक्मरान कहते हैं जब हमारे दोस्त पार्टियां जब रोड पे निकलते हैं कि आप लोग अमन अमान को खराब करते हैं। मैं तो कहता हूँ कि हमारे सूबाई गवर्नमेंट, मरकजी गवर्नमेंट और वहाँ का जिला इंतजामिया वो ये खुद चाहता है कि वहाँ का हालात खराब हो ताकि सी पैक आगे न चल सके। तो मैं चाहता हूँ, मेरा कहने का मकसद ये है कि हमारा मरकजी गवर्नमेंट और सूबे गवर्नमेंट इस सी पैक को आगे चलाना नहीं चाहते। अगर वहाँ का चलाना चाहते सी पैक को तो वहाँ के बाशिंदों को जरूर पानी दे, हालांकि पानी मौजूद है, दो डैम भरे हुए हैं, सावर डैम है, तीन चार डैम बल्कि भरे हुए हैं, एक सावर डैम है, एक चादी चोर डैम है, निराली डैम है, तो ये तमाम डैम पानी से भरे हुए हैं। कनेक्ट करने के सिर्फ कितना तीन किलोमीटर कनेक्ट करने की जरूरत है, जबकि उसके पैसे रिलीज हो चुके हैं, किसी को 1.25 किलोमीटर कनेक्ट करने की जरूरत है। इन थोड़े थोड़े जो कनेक्ट करने की जरूरत है इनको कनेक्ट न करने के माना यह है कि वो पानी को यानी आवाम तक पहुँचाना नहीं चाहते। और बिजली का ये मसला है कि यानी 24 घंटे में सिर्फ 4 घंटा यानी वो बिजली देते हैं, और 20 घंटा वहाँ लोड शेडिंग है, और 15-20 दिन में तो सिर्फ और सिर्फ यानी बिजली बिल्कुल सड़े से ताए नहीं। तो ये हमारा सूरत हाल है, ठीक है ना। और बॉर्डर के तेल का जो हमारा रोजगार था, क्योंकि हम बॉर्डर से यानी मुतसिल हमारा एरिया है, जो हमारा अक्सर लाखों लोगों का कारोबार का जरिया था, उसको जैसे हमारे साथियों ने हमारे एमपीज ने कहा था कि भैया
कलम जुम्बेश उन्होंने उसको बंद कर दिया, लाखों निबंधों को बेरोजगार कर दिया। जब इन्हें तेल बंद हो जाता है तो मैं कहता सिर्फ बॉर्डर वाले बेरोजगार नहीं होते बल्कि वहां के माहिगीर भी बेरोजगार हो जाते हैं, वहां के दुकानदार जी वो भी बेरोजगार हो जाते हैं, वो जो गाड़ी चलाने वाला है वो भी बेरोजगार हो जाता है। एक ट्रक के साथ तीन चार बंदे काम करते हैं, जब ट्रक का मालिक अपना ट्रक नहीं चला सकता तो वहाँ तीन चार घराने बेरोजगार हो सकते हैं। तो वहाँ लाखों लोग बेरोजगार हुए सिर्फ बॉर्डर की बंद करने की वजह से। तो हम यही चाहते हैं अपने जैसे आज उन्होंने क्वेटा में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ग्वादर के वहां एजेंसी का इजहार किया, तो हम चाहते हैं कि अगर गवर्नमेंट ने बर वक्त इकदाम नहीं किया, उनको साफ पानी ग्वादर टाउन तक नहीं पहुंचाया, पूरा डिस्ट्रिक्ट हमारे इस तरह है, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट नहीं, तहसील ग्वादर नहीं है, जीवनी से लेकर ओ मोड़े तक ये सूरत हाल है, वहाँ साफ पानी पीने के लिए हमें मुयसर नहीं है। और ये हमारे इलाके के पर मुसीबत यह है कि वहाँ जमीन में पानी भी नहीं, अगर पानी होता चलो तो हम किसी को ट्यूबवेल लगा के कोई और इंतजाम करते, लेकिन वहाँ वो भी कोई सोर्स नहीं कि हम पानी निकालें, वहाँ तो खारा पानी है, ना पीने के काबिल है, ना कपड़ा धोने के काबिल है, ना वजू करने के काबिल है। तो इसलिए वहाँ का पानी बंद करना समझो इंसान को बहुत के गांठ में उतारने के मुतराद। तो हमारे एमपीएस जो बैठे हैं तो ऑपरेशन के हम साथियों में गुजारिश करते हैं, अगर सरकार ने हमारे साथ तावन नहीं किया तो ग्वादर में आकर हमारे अवाम के साथ एकजहती का मुजाहरा करें और उनके शान विशान वहाँ खड़े रहें ताकि उनको पता चले कि वाकईतन ऑपरेशन ग्वादर के अवाम के साथ है, पूरे बलूचिस्तान के साथ है। और साथ साथ हमारा जो इंतजामिया है बिल्कुल नाल है, डीसी से लेकर यानी वापड़ा के एक्सिम, पीछी के एक्सिम, ये तमाम क्रॉस होने के बावजूद यानी 15 दिन बिजली नहीं था, एक महीने से पानी नहीं था, ना डीसी अपने सीट पर मौजूद था, ना पब्लिक हेल्थ का एक्सिम मौजूद था, ना वापड़ा का एक्सिम मौजूद था, सारे गायब थे, सारे महकमा वायरन पड़े हुए थे। तो जाहिर है इसका जिम्मेदार कौन है, इसका जिम्मेदार सूबाई बलूचिस्तान बलूचिस्तान गवर्नमेंट है और मरकजी गवर्नमेंट है, वो अपने इन्हीं महकमों को ये नहीं संभाल सकता कि वो बर वक्त और हंगामी हालात में वो ड्यूटी दे सकें और अपने लोगों को संभाल सकें। तो इस बात पर मैं एक छोटी सी बात मैं सिर्फ आपने ये करूँगा कि हमारी जो मौजूदा बजट आ चुकी है इसमें हुकूमत जो अपने फरमाइशी लोगों को नवाजने के लिए जो गैर ज़रूरी पैसे रखे हैं, हमारा मुतालिबा है कि सबसे पहले इन्हीं पैसों में से दोबारा कुछ पैसे काट कर हंगामी बुनियाद में बल्कि जंगी बुनियादों पे ये ग्वादर का जो पानी का मसला है, और तो आप कुछ नहीं कर सकते हैं, जानते हैं, कम अज कम इसको 5-10 दिन के अंदर जो है आप इनसे पैसे निकाल कर काबीना अपना हंगामी इजलास करें, उससे मंजूरी ले लें, हर जगह वो खुद जानता है कि किस किस को हमने किस तरह नवाजा है, उनसे कुछ पैसे निकाल कर, ये जो है इंसानी जानों का मसला है। जब वो कहता है कि हमारी ना बिजली है ना पानी है, तो वैसे भी ये मुसलमान है, अगर अल्लाह पे वो कर लेते हैं, ये उनका फर्ज बनता है कि एक पैसे के मुसलमान उन लोगों को इस पैसे से जो फरमाइशी पैसे है ग्वादर के लिए उन्होंने बहुत कुछ रखे है, वो अमल से तजवीज़ लेके इसको जो है जंगी बुनियादों पे कनेक्ट करें, लोगों को पीने का साफ पानी दे, ये उसके भी हक में जाएगा, वहाँ के नुमाइंदे की हैसियत को तस्लीम किया जाए, इसकी वजह से वहाँ के लोगों को सजा न दी जाए, ये हमारा आखिरी मुतालबा है।